फैक्ट्री आउटलेट में क्या नया प्रोडक्ट है? हेलो फैक्ट्री आउटलेट फैमिली, आज हमारे स्टोर के अंदर न्यू अपडेट आ चुका है, जिसके अंदर आप देख सकते हो। ब्रांड की बात कर सकते हो तो एमआई सुमित का ऑटोमेटिक न्यूट्रीबुलेट अवेलेबल हो चुका है, जिसके अंदर अपन ड्राई मसाला, लिक्विड, चटनी जार्स, ऑल प्रोडक्ट इसके अंदर कर सकते हो। जिसके अंदर एक छोटा सा जार रहने वाला है, ये विद ग्लास के अंदर भी आप स्टोर कर सकते हो। जैसे आप इसको फ्रिज के अंदर स्टोर करना है, बाहर स्टोर करना है तो एक केफ रहने वाला है, आप लॉक करके अंदर इसके साथ स्टोरेज में भी आप यूज कर सकते हो। ये ऑटोमेटिक रहने वाला है, आप देख सकते हो। एकदम बेटर अनब्रेकेबल जार्स रहने वाला है। ये भी इसके अंदर 2 जार्स अवेलेबल होने वाला है। स्विच के वाले आप मॉडल्स के अंदर बात सकते हो, ये भी एकदम नया और ट्रेंडिंग मॉडल्स रहने वाला है। इसके अंदर भी 2 जार रहने वाला है, जिसके अंदर अपन कोकोनट चटनी बना सकते हो, ग्रीन चटनी बना सकते हो, सूखा मसाला वगैरह भी आप उसके अंदर बना सकते हो। ये एकदम मिनटों का काम सेकंडों में होने वाला है। तो जल्द से जल्द मेरी शॉप की विजिट कीजिए। नेक्स्ट अपडेट के लिए हम आपको अपडेट करते रहेंगे। मेरे सारे स्टोर के अंदर आगे पैन इंडिया फ्री शिपिंग रहने वाला है। जल्द से जल्द मेरी आईडी को डीएम कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। थैंक यू।